दोस्तों वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आज का जो वीडियो है वो हमारा बुलेट के चेन सेट के बारे में है। चेन सेट इसमें पूरा ख़त्म हो चुका है तो हम इसको चेंज करने वाले हैं। सो गाइस पहले तो आपको उसकी कंडीशन दिखा देता हूँ, देन बाद में इसको करते हैं चेंज। ये रहा हमारे पास बुलेट क्लासिक 350cc। यहीं पे आपको दिखा दूँ, चेन सेट की कंडीशन पूरी ख़राब हो चुकी है। तो दोस्तों यहीं से आप देख सकते हो पूरी जो इसकी चक्कर की दाती है वो पूरी कट चुकी है। यहीं से पूरा चेन सेट ख़राब हो चुका है, इसको हम चेंज करने वाले हैं। सो गाइज हमारे पास ये रहा रॉयल एनफील्ड का वो जेन्युइन चेन सेट है, इसको हम इसमें इंस्टॉल करने वाले। तो गाइज जब चेन सेट हमारा ख़राब होता है तब बहुत ख़राब सी नॉइज़ आने लगती है, गंदी सी। आपको दिखाता हूँ यहीं पे। तो गाइज इस तरह की कुछ नॉइज़ आने लगती है इसमें से। तो गाइज चेन सेट को अच्छा रखने के लिए टाइम टू टाइम इसको चेन लुब्रिकेशन करना बहुत ज़रूरी है, चेन स्प्रे लगाना बहुत ज़रूरी है, और इसकी जो चेन है इसको सेटिंग कराना भी बहुत ज़रूरी है। सो गाइज पहले तो ये सबको ओपन कर लेते हैं, देन बाद में जो नए चेन सेट है हमारे पास इसको करते हैं इंस्टॉल। फाइनली हमने चेन सेट को ओपन कर लिया है, आगे का चक्कर को भी ओपन कर लिया है यहीं से। ये रही चेन इसकी, इसमें भी प्ले हो चुकी है और दाती यहीं से पूरी कट हो चुकी है। आप देख सकते हो पूरा ख़राब हो चुका है चक्कर यहीं से। सो गाइज इसको हम चेंज करने वाले हैं पूरा सेट को। सो गाइज ये रहा हमारे पास रॉयल एनफील्ड का चेन सेट, इसको करते हैं अनबॉक्सिंग। कुछ 1790 में का प्रिंट है इसकी। इसको करते हैं ओपन और दिखाते हैं आपको किस टाइप का जो है वो चक्कर रहता है पूरा सेट। ये रहे आगे का चक्कर, ये रही चेन इसकी। सो गाइस इस टाइप से कुछ, और ये रहा पीछे का जो चेन स्प्रॉकेट। सो गाइस इस टाइप से कुछ पूरा जेन्युइन है। तो दोस्तों जब नया चेन स्प्रॉकेट रहता है कुछ इस टाइप से जो इसकी दाती रहती है, और ये रहा पुराना, अभी पूरा कटिंग हो चुका है। आप देख सकते हो पूरा ख़राब हो चुका है इसकी दाती। सो गाइज फाइनली इसको करते हैं हम इंस्टॉल। ये चेन भी पूरी ख़राब हो चुकी है, यहीं पे इसमें ओरिंग रहती है बीच में, ये कट जाती है, इसकी वजह से चेन भी पूरी ख़राब हो जाती है। इसमें टाइम टू टाइम चेन स्प्रे है, लुब्रिकेशन करते रहना चाहिए। सो गाइज अभी तो इसको फाइनली इसमें इंस्टॉल कर देते हैं बुलेट में, और देन बाद में हम बात करते हैं इसको टाइम टू टाइम कैसे रखना है।
No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands, and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on फाइनली हमने चेन सेट को इंस्टॉल कर दिया। आप देख सकते हो यहीं पे जो व्हील है वो पूरा फ्री घूम रहा है, अभी कुछ भी नॉइज़ नहीं है इसमें। तो फाइनली हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो चुका है। तो दोस्तों इसमें है ना छोटे यहीं पे जो चेन की कड़ी रहती है उसमें छोटी छोटी होरिंग रहती है। बिना चेन स्प्रे लगाए जब ये चेन घूमेगी तब ये जो होरिंग रहती है यहीं पे बीच में वो कट जाती है। इसकी वजह से जो चक्कर की चेन स्प्रॉकेट है इसकी दाती है वो तोड़ देता है। तो इसके लिए हमें टाइम टू टाइम जो चेन को है वो स्प्रे लगाते रहना है। तो गाइस ऐसा ही था कुछ आज का वीडियोज़। अगर आपके साथ भी ऐसा कुछ प्रॉब्लम है तो आप इसी तरह चेन स्प्रॉकेट जो है उसको चेंज कर सकते हो, चेन सेट पूरा को। आई होप कि आपको इस वीडियो में से कुछ सीखने को मिला होगा। दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा है तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। हमारे चैनल पे ऐसा नया नया वीडियो आता ही रहता है, उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाद में जो बेल आइकन आता है उसके ऊपर ही क्लिक कर दीजिएगा। तो दोस्तों चेन सेट की लाइफ बढ़ाने के लिए हमने टाइम टू टाइम उसको चेक करते रहना है और टाइम टू टाइम इसको लुब्रिकेशन करते रहना है, चेन स्प्रे लगाते रहना है। तो गाइज हमारी शॉप यहीं पे सूरत में ही है। अगर आप भी रॉयल एनफील्ड का या तो फिर कोई भी स्पोर्ट बाइक का वर्क करवाना चाहते हो तो हमारी शॉप पे यहीं पे योगी चौक में है सूरत में। यहीं पे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारे इंस्टाग्राम की लिंक मिल जाएगी, वहीं से जाके आप कांटेक्ट कर सकते हो। जल्दी मिलते हैं एक नए मज़ेदार वीडियो के साथ। ओके दोस्तों, बाय बाय।